तो पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग के मिरिक में भूस्खलन के बाद लोहे का पुल गिरने से बड़ा हादसा हो गया। इसमें अब तक 23 लोगों की मौत हो गई, जबकि कई लोग घायल बताए जा रहे हैं। इसके साथ ही इस पुल के गिरने से वहां पर आवाजाही के लिए बड़ी परेशानी खड़ी हो चुकी है। मौके पर रेस्क्यू अभियान लगातार चल रहा है। रिपोर्ट आपको दिखाते हैं, इसी से जुड़ी। पश्चिम बंगाल में दार्जिलिंग जिले के मिरिक में लोहे के एक पुल का बड़ा हिस्सा ढह गया। इससे सिलीगुड़ी जाने वाला सीधा रास्ता बंद हो गया। ये पुल पहाड़ों पर रहने वालों और सैलानियों की आवाजाही के लिए महत्वपूर्ण था। शनिवार को दार्जिलिंग की पहाड़ियों पर भारी बारिश और कई भूस्खलन हुए। उसके बाद पुल गिरा है। पुल गिरने से कुछ घरों को नुकसान पहुंचा और सड़कें बंद हो गई। इसकी वजह से हजारों लोग फंसे हुए हैं। कि हम लोग का कम से कम 25,000 पॉपुलेशन है, 5,000 अप्रोक्स हाउस होल्ड है यहाँ पर। हाँ, हम लोग पूरा पब्लिक का वॉइस है कि यहाँ पर हम लोग का बांध लगेगा। हम लोग बोल चुके हैं, लेकिन अभी तक नहीं हुआ है। हम लोग सरकार से चाहते हैं कि जल्द से जल्द इसका समस्या का समाधान हुआ हम लोगों को। ये हम लोग का पब्लिक का वॉइस है। हाँ, यहाँ पे अभी कितना घर जो टूटा है, कितना घर का सिचुएशन खराब है? अभी अप्रोक्स आपका मान के चले ऊपर में इधर में मिला के अप्रोक्स 80-90 घर का तो अभी है प्रॉब्लम। प्रशासन और आपदा प्रतिक्रिया दल सड़क से मलबा हटाने और संपर्क बहाल करने के लिए 24 घंटे काम कर रहे हैं। दार्जिलिंग और मिरिक में भूस्खलन से अब तक बच्चों समेत कम से कम 20 लोगों की मौत हो चुकी है और कई लोग घायल हुए हैं। सबको पता है कि गुदिया आयरन ब्रिज है वो टूट चुका है, तो मिरिक जाने के लिए रास्ता बचा नहीं है आयरन ब्रिज होके। तो लोगों को जो आना पड़ेगा, अगर सिलीगुड़ी आना है तो उनको दार्जिलिंग होके ही आना पड़ेगा, घूम होते हुए, सूखे पोखरी होते हुए। तो उस चक्कर में हम लोगों ने जो रूट फिक्स किया है, उस रास्ते में भी कई लैंडस्लाइड्स हैं, जिसको भी ठीक करने में 2 से 3 घंटे लग सकते हैं हम लोग। तो ये सारी चीजें करने में टाइम लगेगी। प्रशासन जो है इसमें लगा हुआ है, पुलिस की टीम रात से लगी हुई है, प्रशासन की टीम रात से लगी हुई है, सिविल डिफेंस, डीएमजी सब लोग लगे हुए हैं हम लोग, और आशा करते हैं जल्दी जल्दी इस रूट को नॉर्मलाइज कर देंगे हम लोग। मेरा अनुरोध ये रहेगा लोगों से, टैक्सी सिंडिकेट से, कि आप लोग कम से कम 3-4 घंटे दार्जिलिंग में जो है उनको ना जाएं उस साइड, अनटिल इट इज वेरी इमरजेंसी सिचुएशन। सबसे ज्यादा प्रभावित मिरिक में 11 लोगों की मौत हुई है। मौके से 7 घायलों को बचाया गया है।